पशुओं को मीठा सोडा खिलाने से क्या होता है? पशुओं में बेकिंग सोडे के लंबे समय तक इस्तेमाल से पशुओं में दूध की मात्रा तथा दूध में फैट की मात्रा बढ़ाई जा सकती है। बेकिंग सोडा पशुओं के पाचन तंत्र को मजबूत करता है। यदि पशुओं का पाचन तंत्र सही रहता है तो दूध पर भी इसका असर देखने को मिलता है। पशु खाने के बाद जुगाली करता है, इससे उसके मुंह में लार्वा बनता है।